6, 7, 8, 9, 10. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین کرام السلام علیکم. علی علیہ السلام مدد. ایس این ٹی وی ایم ایس پروڈکشن کی جانب سے پروگرام نور آل نبی لے کر آپ کی ہوسٹ شاعرہ اہل بیت بہام اکبر خان سبین سارا نقوی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین کرام, آج کا ایک بہت ہی مختلف قسم کا پروگرام لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. پروگرام کا آغاز کرنے سے پہلے میں آپ کے ساتھ اپنے مہمان آنے گرامی کا تعارف کراتی چلوں. ہمارے ساتھ آج پروگرام میں موجود ہیں مشہور و معروف شاعر اہل بیت نوحہ مکتبہ خواں جناب عدنان رضوی صاحب انڈیا سے ہمیں جوائن کریں گے. ویلکم کہتی ہوں میں اپنے پروگرام میں عدنان بھائی کو. ہمارے ساتھ موجود ہیں نوحہ خواں مکتبہ خواں عمران نقوی بھائی. السلام علیکم علی مدد. جزاک اللہ, بہت شکریہ آپ نے اپنی مصروفیات سے وقت نکلا عمران بھائی, مالک آپ کو جزائے خیر دے. ہمارے ساتھ موجود ہیں بہت ہی مشہور و معروف, کسی تعارف کی محتاج نہیں, جناب نوحہ خواں مکتبہ خواں جناب سبیکا رضوی صاحبہ, جو ابھی ہمیں تھوڑی دیر میں جوائن کریں گی. اور میں بہت شکر گزار ہوں کہ مہمانان گرامی اپنی بہت ساری مصروفیات سے ہمارے پروگرام کے لیے, ذکر آل محمد کے لیے وقت نکالتے ہیں. مولا ہم کو جزائے خیر دے. ہمارے ساتھ موجود ہے جویریا عباس, جو کہ بہترین محمد خان ہیں, چھوٹی سی ہیں اور ہمیں آج یہاں پہ بہترین کا نام سے دعائیں کریں گی. ویلکم جویریا. جویریا فاطمہ جوی یا علی مدد سبین باجی. یا علی مدد, السلام علیکم, سلامت رہیے. آپ کی خوشی کو قبول فرمائیں, ویلکم کہتی ہوں. اور ہمارے ساتھ موجود ہیں اور بہت ہی خوبصورت نوحہ خوانی ان کا خوانی کرتی ہیں جناب عروج زہرا صاحبہ, اور میں ویلکم کہتی ہوں ان کو بھی اپنے پروگرام میں. اور ہمیں یہاں پہ سائمہ علی بھی جوائن کریں گی اور علی رضا نقوی بھائی بھی جوائن کریں گے. دیکھیں ہمیں کون کون جوائن کرتا ہے, کس کا نیٹ کیسا چلتا ہے, کیونکہ آج مختلف ایریاز میں اور تمام ہماری کنٹری میں بارش کا موسم چل رہا ہے. دیکھتے ہیں پروگرام کس مہمان کو یہاں پہ ہم دیکھ پائیں گے اور سن پائیں گے. جزاک اللہ آپ سب کا. یہ ناظرین پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. امام محمد باقر علیہ السلام کا قول ہے, اللہم صلی دنیا اپنے دوست اور دشمن دونوں کو دیتا ہے. ہاں ناظرین اکرام, آئیے میں آپ سے تعارف کراؤں. ہمیں جوائن کیا ہے بہت ہی چھوٹے سے معروف نوحہ خوان اور منقبت خوان جناب منہال عباس. ویلکم کہتی ہوں منہال. السلام علیکم یا علی مدد. ویلکم. وعلیکم السلام یا علی مدد, جزاک اللہ, بہت خوبصورت آپ کے بہترین انداز میں سلام اور یا علی مدد کا, بہت اچھا لگا مجھے. ویلکم کہتی ہوں. امام محمد باقر علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, خدا دنیا اپنے دوست اور دشمن دونوں کو دیتا ہے مگر دین صرف دوستوں کو دیتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور ناظرین کرام اسی پاک قول کے ساتھ میرے پاک امام کے میں آپ کے ساتھ تعارف کرتی چلوں. ہم نے انڈیا سے جوائن کیا ہے بہت ہی معروف شہر میں نوحہ مکتبہ خواں جناب عدنان رضوی بھائی. السلام علیکم یا علی مدد. علیکم السلام مولا علی علیہ السلام مدد. جزاک اللہ, شکریہ. عروج زہرا نے بھی ہمیں جوائن کیا. ویلکم عروج زہرا, آپ کو کہتی ہوں. میری آپ کو اور آئیے ناظرین کرام, پروگرام کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. ہمارے مہمان نے گرامی نے جوائن کر لیا ہے. مولا کائنات کے بہترین سا خطبہ آپ کی خدمت کی خدمت میں پیش کرتی ہوں. نہج البلاغہ میں میرے مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں, عجیب تکلیف میں ہوں, بولتا ہوں تو کہتے ہیں علی کے اقتدار کا لالچ ہے, چپ رہتا ہوں تو کہتے ہیں علی موت کے ڈر سے. سبین نقوی صاحب آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی, فلکچویٹ ہو رہی ہے آواز آپ کی. میں آپ کے سامنے مولا کائنات شیر خدا در قرار کا نہج البلاغہ کے خطبہ پیش کر رہی ہوں. میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. مولا کائنات ارشاد فرماتے ہیں, عجیب تکلیف میں ہوں, بولتا ہوں تو کہتے ہیں کہ علی کے اقتدار کا لالچ ہے, چپ رہتا ہوں تو کہتے ہیں علی موت سے ڈر گئے. قسم خدا کی علی موت سے ایسی مانوس ہے جیسے زندگی سے ہوتا ہے.
मेरे सीने में अचानक पोशीदा है तो मुझे मजबूर किए हुए है कि अगर उसे जाहिर कर दूं तो तुम सब लग जाओ। अल्लाह अकबर सुभान अल्लाह। मेरे मौलाए कायनात का हर कौल हिकमत से भरपूर है और मेरे मौलाए कायनात का जो अंदाज है नहजुल बलागा पूरी दुनिया को पूरे आलम अरबा को आलम कौनैन को अपने अंदर समेटे हुए है। नाज़रीन कराम एक बंद से आगाज करती हूँ, ये मेरा अपना लिखा हुआ कलाम और इसके चंद इशारा एक बंद आपके पेश करती हूँ। शहज़ादी कौनैन की बारगाह में बुलंद तरीन अलैहिस्सलाम। आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही तभी ना साहिबा, आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही बहुत देर। दानिशी भाई आप एक बार रीज्वाइन करके आ जाइए फिर आपको मेरी आवाज बिल्कुल ठीक आएगी इंशाल्लाह। एक बार रीज्वाइन करके जी बेहतर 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 बेहतर। लाखो सलाम आपसे ऐ बिंते मुस्तफा, लाखो सलाम आप पे ऐ बिंते मुस्तफा। अजमत ये है कि शान में है आया एक साथ, अजमत ये है कि शान में है आया एक साथ। खातूने खुल्द पाक है पैकर है नूर, खातूने खुल्द पाक है पैकर है नूर का। सरदार अंबिया की दिलो जान सैयदा, की दिलो जान सैयदा। पहलू फिगार बागे फिदक की है ये पुकार, पहलू फिगार बागे फिदक की है ये पुकार। उम्मत ने सब कर दिया गद्दार है गद्दार, उम्मत ने सब कर दिया गद्दार है गद्दार। मेरे शहजादी का घर जलाने वालों पर, घर जलाने वालों पर, शहजादी को दुख देने वालों पर, उनकी अवध औलाद को कत्ल करने वालों पर, उनकी लायत के दुश्मनों पर लानत करे और कयामत लानत करे। फातिमा मेरा टुकड़ा है जिसने मुझे अजियत दी, उसने फातिमा को मुझे अजियत और जिसने फातिमा को राजी किया मुझे राजी किया। नजीन कराम शायद फरमाता है, साल तमाम फरमाते हैं अच्छा सभी साहिबा जिक्र अली के साथ प्रोग्राम में सबसे पहले मैं दावत कलाम देना चाहूंगी छोटे से मिनहाल अब्बास को। मिनहाल अब्बास आपको मेरी आवाज आ रही है? बिस्मिल्लाह क्या कहेंगे मिनहाल आपको, कौन से स्टैंडर्ड में पढ़ते पहले तो मुझे ये बताएं। मैं 7th। और क्या सुनाएंगे आज हमें? मैं एक कलाम सुनाऊंगा सलमान आजमी का लिखा हुआ उनके सारे सवाब के लिए। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात मोहम्मद मुझ पे जहरा किया है मैं नाज़ाकिर हूँ, मुझ पे दहरा किया है मैं नाज़ाकिर हूँ। क्या शर्फ इससे बड़ा है मैं नाज़ाकिर हूँ, मुझ पे दहरा किया है जिस घड़ी मैंने किया मात में जहरा जाई। फकर को मेरी उसकी दुआ रंग लाई। अजर क्या इससे बड़ा है, अजर क्या इससे बड़ा है मैं नज़ाकिर हूँ, मुझ पे दारा किया नज़ाकिर हूँ। करबला से जो दिया लेके चली थी ज़ैनब, वो दिया जिसने किया फ़र्क़ अली ओ मर्रब, वो दिया मुझको मिला है, वो दिया मुझको मिला है
क्या करें क्या करें, जज़ाकअल्लाह सलामत रहो। नाम शबीर पे यू मेरा धड़कता है दिल, मेरी भी खाक में वो खाक शिफा है शामिल, जिसने इल्हाम किया है, जिसने इल्हाम किया है, मैं नन्ना ज़ाकिर हूँ पे। क्या कलाम है, क्या कलाम है, माशाल्लाह। धूल है ताज सलातीन मेरे कदमों का, क्या जरूरत हो मुझे लालो जवाहिर की बला, मर्तबा जब ये मिला है, मर्तबा जब ये मिला है, मैं नन्ना ज़ाकिर हूँ मुझ पे ज़हरा। वाह वाह वाह, बड़ा सलामत रखे भैया, क्या कहना, नन्ना ज़ाकिर हूँ, क्या बात है। अल्लाहुम्मा सल्ली मुहम्मद। बहुत खूबसूरत कलाम पेश किया मिनहाल, जीते रहिए, सलामत रहिए, क्या कहना है, जज़ाकअल्लाह माशाल्लाह। कौन से कहना माशाल्लाह, क्या माशाल्लाह, क्या कहना, बिल्कुल क्या कहेंगे मिनाल के बारे में। मैं तो ये कहूँगा कि माशाल्लाह से कम उम्र में माशाल्लाह से उन्हें अच्छा पिकअप किया, और माशाल्लाह से चाहता हूँ मैं और आगे बढ़े और अपनी आवाज़ में माशाल्लाह से और स्टेमिना आगे बढ़े और अच्छा पढ़ेंगे और ये जी माशाल्लाह। और बहुत शुक्रिया, दुआओं में याद रखिएगा। मरहूम सलमान आज़मी का लिखा हुआ कलाम मौलान के दर्जात बुलंद फरमाए, क्या कहने, आमीन की बारगाह में यकीनन सलमान आज़मी इस वक्त बैठे हुए कलाम सुना रहे होंगे यकीनन अपना, और उनके खुश होती होंगी रूहें, क्या कहें कि सारे अच्छे अच्छे गौहरे नायाब हैं जो हमारे, इस साल तो बहुत सारे लोग ऐसे बिछड़ गए जो हमसे दूर हो गए, बड़े बड़े इल्म के दरीके बंद हो गए, इल्म के बाब बंद हो गए, जिसमें हमारे लामा डॉक्टर ज़मीर अख्तर नकवी साहब भी हैं, अगला करवट करवट जन्नत फरमाए, और याद आते हैं, ऐसा याद आते हैं कि उनकी जगह कोई ले नहीं सकता। और नाजी ने कराम मिनहाल अब्बास से हम और कलाम लेंगे, मिनहाल चाहिएगा नहीं, जानम फिदाए हैदरी सुनूंगी आपसे। जी जी मैं साहिबा मैं चलाऊंगा क्योंकि आगे पढ़ने को प्रोग्राम है, मैं चलाऊंगा। जी जी इमरान भाई मैं आप ही की तरफ आ रही हूँ, आप बिल्कुल, मैं आप एक मिनट पहले मुझे ये भी बताइएगा कि ये जो हफ्ता है ईद उल अज़हा के हवाले से, हम उसके करीब जाते हैं, बड़ा ये जो 10 दिन है ना, इनकी बड़ी ताकीद है, और इन दिनों में ये बहुत ऐसे 10 दिन हैं कि इनमें हर बड़ी शख्सियत इससे मंसूब है। इमाम मोहम्मद ज़ाकिर अलैहिस्सलाम की शहादत आ रही है, जनाब मुस्लिम अलैहिस्सलाम की शहादत आ रही है, कि एक ही रोज के बाद ईद के दूसरे या तीसरे दिन उनके मोहम्मद और इब्राहिम की शहादत आ रही है दिलफोज, और 8 ज़िलहिज को वो दिन है जब मेरे मौला ने हज से उम्रे से हज को बदल दिया था। क्या कहेंगे ये कैसी कुर्बानी हमें क्या याद दिलाती है इमरान भाई। बस मैं आपके टॉपिक का कलम लाऊंगा, इत्तेफाक की बात देखें। वाह वाह सुभान अल्लाह, मेरा कलाम है, मैं चाहता पिछले हफ्ते पढ़ने का, पिछले जो प्रोग्राम था वो मैं पढ़ नहीं सका, मैं गजी का पढ़ लिया, शायद आपके आपके प्रोग्राम में कलाम में पेश करना था। सुभान अल्लाह, और पहला नहीं, खुदा के दीन को बुलंदी हुसैन दे देंगे। वाह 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 वाह, इसमें सारा एक टॉपिक है जो आपने सारा क्वेश्चन किया ना, उसमें सब पूरा सब्जेक्ट इसमें, क्या बात है, बताओ बिस्मिल्लाह किनका कलाम पेश करें इमरान भाई। ये अली मुसव्विर का कलाम है, शायद अहमद अली मुसव्विर, क्या कहने, बिस्मिल्लाह बताओ। देखिए और ये देखिएगा साहिबा, मैं सोच रहा था कि मैं ये अर्ज पहले करूं कि कौन सा कलाम, आपने पहले अर्ज सवाल कर लिया, क्या बात है, क्या बात,
दिलों के भेद जानते हैं बेशक। क्या कहना, क्या कहना, सुनेगा। खुदा के दी को बुलंदी हुसैन दे देंगे, खुदा के दी को बुलंदी हुसैन दे देंगे, ये जुल्मतों में रोशनी हुसैन दे देंगे, को बुलंदी दे देंगे। मौला हुसैन का क्या मकाम है, किसको क्या खबर, देखिएगा, किसे खबर के मकाम हुसैन क्या है भला, किसे खबर के मकाम हुसैन क्या है भला, जो चाहो इसे कि आ गई हुसैन दे देंगे, खुदा की दी को बुलंदी हुसैन दे देंगे। अब जब करबला का दिन बचाया तो पहले दिन की क्या हालत थी सुनिएगा, ये मुर्दनी सी जो छाई है आज फिर दी पर, ये मुर्दनी सी जो छाई है आज फिर दी पर, फिर एक बार ताजगी हुसैन दे देंगे, खुदा के दी को बुलंदी हुसैन दे देंगे। अभी जो फुत्रस के पर कट गए थे, अब देखिएगा इसने जी, देखिए आप, सदा ये देता है फुत्रस दरे हुसैन चलो, सदा ये देता है फुत्रस दरे हुसैन चलो, मुझे हयात दाई में हुसैन दे देंगे, खुदा की दी को बुलंदी हुसैन दे देंगे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जो वक्त आए तो नोके सीना पे सुन लेना, जो वक्त आए तो नोके सीना पे सुन लेना, कलाम हक की गवाही हुसैन दे देंगे, खुदा की दी को बुलंदी हुसैन दे देंगे। अब जो ये शेर सुनेगा जो आज़ाद मिसम की जबान कटी थी मौला अली के इश्क में, इसका शेर ये शेर सुना, वो दार इश्क वो मीसम वो मिदहते शबीर, वो दार इश्क वो मीसम वो मिदहते शबीर, कटी जबान को बोली हुसैन दे देंगे, खुदा के दी को बुलंदी हुसैन दे देंगे। ये शेर में ऐसा ही, पूरे कलाम में ऐसा है कि हर जबान में भी बोलना पड़ रहा है। ये शेर सुनेगा कि जब मौला हुसैन का जब जंग से पहले जो मुआहिदा हुआ था यजीद से, अभी सुने आप, कहाँ हुसैन कहाँ बैत यजीद भला, कहाँ हुसैन कहाँ बैत ते यजीद भला, यजीदियत को एक नई हुसैन दे देंगे, खुदा के दी को बुलंदी हुसैन दे देंगे। मक्ते बाद हमेशा हक की मुसव्विर सदा लगाया करो, हमेशा हक की मुसव्विर सदा लगाया करो,
तुम्हें खुदा की खुदाई हुसैन दे देंगे, खुदा के दीन को बुलंदी हुसैन दे देंगे, ये जुल्मतों में रोशनी हुसैन दे देंगे। सलवात पढ़ो भाई, सलामत रहे इमरान साहब, क्या कहने दुआ के, खुदा के दीन को जिंदगी हुसैन दे देंगे। आपने आपका सुने, आपके सारे सवाल का जवाब मैंने दे दिया। जजाकल्लाह, बिल्कुल सही फरमा रहे, बहुत खूबसूरत कलाम अली मुसविर भाई का कलाम, और मालिक उनके तौफीकात में मजीद इजाफा फरमाए, आपकी आवाज और अंदाज में मजीद तासीर अनायत फरमाए। मालिक कौने दुआ है, सलामत रहिए, थैंकफुल हूँ कि आपने बहुत मसरूफियात से वक्त निकाला, जाना भी है आपको, बहुत खूबसूरत कलाम आपने पेश किया, आगही भी देते हैं, हुसैन रोशनी भी देते हैं, तिलावत खुदाई में जिंदगी भी देते हैं, और वही बात है ना, जब कटे सर ने, इमाम कटे सर ने नेजे पर तिलावत की थी ना, तो शिमर और पूरा लश्कर दीवारों में टकरे और बचा के, क्योंकि काट के तो वो खत्म करना चाहते थे, मगर ये आवाज तो मजीद बुलंदी पा गई। ये कुरान तो उनके गलों में टंगा हुआ था, मगर उनको आगही नहीं थी। बिल्कुल, आज तो लश्कर यजीद भी पढ़ रहा था, मगर उस नमाज में और 72 की नमाज में अली उन वलीउल्लाह का तो फर्क था, उस जैसे पर की उसने अली उन वलीउल्लाह भी बचाया, और जो सर मौला ने कटाया वो भी अली उन वलीउल्लाह के लिए था। जज़ाकअल्लाह इमरान भाई, बहुत शुक्रिया आपका, क्या कहना चाहेंगे? मैं चाहता हूँ, इजाजत चाहता हूँ माजत आपसे कि मैं और नहीं रुक सकता, टाइम बढ़ता जा रहा, फोन पे फोन आ रहा है, मैसेज आ रहे हैं, बार बार दे रहा हूँ मैं, वेट करें फोन आ रहा है, फिर तो यू कैन लीव ना, कोई ऐसा मसला नहीं, जज़ाकअल्लाह, चलिए नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह मैं बैठता हूँ, जज़ाकअल्लाह ठीक है, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सबीन बाजी, मैं कुछ सुनाऊं क्योंकि हमारे नेट का इशू है? जी नाज़रीन कराम, जवेरिया हमारे साथ मौजूद है और कुछ सुनाना हमें चाहती है, हम बिल्कुल सुनेंगे, जवेरिया क्यों नहीं सुनेंगे, आपको सुनने के लिए तो हमने बुलाया है, और जवेरिया क्या पेश कर, एक नाज़रीन कराम में आपसे तारुफ कराती चलू, सैयद सभी का रेज़वी ने हमें ज्वाइन किया, सभी का अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। वालेकुम अस्सलाम और अली मदद, कैसी हैं सबीन बाजी? मैं ठीक हूँ सभी का, आप बताओ क्या हाल है, सब खैर? बस मौला का करम है, बहुत शुक्रिया आपने किया, सलामत रहिए सभी का, मैं बहुत थैंकफुल हूँ कि आपने बहुत ज्यादा मसरूफियात में से वक्त निकाला, और बहुत ही खूबसूरत कलाम आपसे हम सुनेंगे, और सभी का मैं जवेरिया से कलाम बढ़ती हूँ। जी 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 बिस्मिल्ला, नाज़रीन कराम जवेरिया फात में क्या पेश करेंगी? मैं आप सब लोगों को एक शहजादे अली असगर की मनकवत सुनाऊंगी। नाम अकबर है मेरा, मैं अली का हूँ अली, नाम अकबर है मेरा, मैं अली का हूँ अली, हुरमला तुझको बताता हूँ मैं आका तेरी, नाम अकबर है मेरा, मैं अली का हूँ अली, नाम अकबर है मेरा, मैं अली का हूँ अली, फख्र खुर्शीद हूँ मैं, खाक का पैवंद नहीं, इब्ने शब्बीर सुनो साल का पाबंद नहीं, फख्र खुर्शीद हूँ मैं, खाक का पैवंद नहीं, इब्ने शब्बीर सुनो साल का पाबंद नहीं, अभी मक्तल में रुलाएगी तुझे मेरी हसी, नाम असगर है मेरा, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली,
तू समझता है कि पानी की जरूरत है मुझे, साहिबे अम्र का बेटा हूँ खबर भी है तुझे। तू समझता है कि पानी की जरूरत है मुझे, साहिबे अम्र का बेटा हूँ खबर भी है तुझे। मैं जो चाहूँ अभी लग जाएगी सावन की छड़ी, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली। आज से जंग के दस्तूर बदल जाएंगे हम, फैसला साफ ये लिखेंगे मार के कलम। आज से जंग के दस्तूर बदल जाएंगे हम, फैसला साफ ये लिखेंगे मार के कलम। हार कर जीत मेरी जीत हुई हार तेरी, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली। जोर दादा का दिखाने की जरूरत क्या है, मुझको तलवार उठाने की जरूरत क्या है, जोर दादा का दिखाने की जरूरत क्या है, मुझको तलवार उठाने की जरूरत क्या है। मैं इशारा करूं दो हो अभी हर एक शकी, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली। शाम वालों के मुकद्दर में अंधेरा कर दूं, मुंतजर है वो मेरी एक इशारा कर दूं, शाम वालों के मुकद्दर में अंधेरा कर दूं, मुंतजर है वो मेरी एक इशारा कर दूं। हाथ बांधे हुए खुद मौत है मकतल में खड़ी, नाम असगर है मेरा, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली। मेरी मादर ने बढ़ाई मेरे लड़ने की उमंग, कभी खैबर कभी खंदक कभी सिफीन की जंग। मेरी मादर ने बढ़ाई मेरे लड़ने की उमंग, कभी खैबर कभी खंदक कभी सिफीन की जंग। छह महीने मुझे लोरी में सुनाया है यही, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली। और मैं मक्ता पेश करती हूँ। चौदह सदियों से तकल्लुम ये कोई कहता है, उसको औलाद अता होगी मेरा दावा है। चौदह सदियों से तकल्लुम ये कोई कहता है, उसको औलाद अता होगी मेरा दावा है। तरकीदत से रखे तो मेरे झूले पे कोई, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली, नाम असगर है मेरा, मैं अली का हूँ अली। हुरमला तुझको बताता हूँ मैं आखा तेरी, नाम असगर है मेरा, जीती रहिए सलामत रहिए। बहुत खूबसूरत कलाम आपने बाबुल हवाइज धन्य शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम के लिए पेश किया। बीबी आपके आवाज अंदाज मजीद तासीर इजाफा, इसी तरह तरक्की करती रहिए। क्या कहेंगी प्रोग्राम के बारे में जब ये, कैसा लगता है आपको प्रोग्राम?
जवेरिया रोजाना शिरकत करिए एसएन टीवी पर माशाल्लाह। मैं बस यही कहूंगी कि ये बहुत अच्छी कोशिश है मेरी कि मैं सीखती रहूं यहाँ पर और मैं रिवाइज भी करती रहूं और बस मुझे मजा भी आ रहा है इस एसएन टीवी एमएस प्रोडक्शन की जानिब से। जजाकल्ला और बात यही है बस वी भी कबूल फरमाए आप सबकी ताकत का इजाफा हो और तमाम पढ़ने वालों को इसीलिए प्रमोट किया जा रहा है कि ज्यादा से ज्यादा उनको लोग सुन सके घरों में बैठे हुए इस दौर में सोशल मीडिया पे भी सिर्फ जिक्र है बलाए मोहम्मद वाले मोहम्मद और अजाए मोहम्मद वाले मोहम्मद चलना चाहिए। इधर मोबाइल उठाए आपको कभी शाम में कोई प्रोग्राम नजर आ जाए कभी रात में कोई प्रोग्राम नजर आ जाए सब लोगों के लिए मेरी तरफ से बहुत सारी दुआएं। ये बहुत शुक्रिया आप इस दुआओं के सार में रहिए जजाकल्ला जवेरिया और हमें सभी का रिजवी ने ज्वाइन किया सभी का रिजवी क्या कहेंगी वेलकम कहती हूँ आपको एक बार फिर बहुत बहुत शुक्रिया। और सबीन बाजी मुझे लगता है शायद मिनहाल को जाना है तो आप अगर उनसे पहले सुन लें। मिनहाल आप हमें जानम फदा हैदरी सुनाइए चले मिनहाल बिस्मिल्लाह कीजिए। बिस्मिल्लाह तेरा एहसान है मौला हमारे पास बख्शिश का यही सामान है मौला दरे नजफ को छोड़ दे बदले में जन्नत के ये हम नहीं करते नुकसान है मौला। वाह वाह क्या बात है क्या बात है। जानम फिदा हैदरी या अली अली सुभानअल्लाह वाह वाह सुभानअल्लाह फिदा हैदरी करीब आ जाइए मिनहाल हो रही है है मोहम्मद मेरा दिल तो सीना अली मेरे जीने का वाहिद करीना अली दीन इस्लाम का पहला दीन इस्लाम का है नगीना अली हकी मंजिल का पहला है दीना अली दर्द में अब्र का पहला कतरा अली मेरा मुर्शद भी आपका भी मौला अली अली मौला हर सू सदाए हाशमी अली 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 जानम फिदा हैदरी अली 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 जानम फिदा हैदरी अली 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 सुबह से शाम तक हर पहर हर घड़ी लपे अपने रहे ना रहे यानी खबर शिकन यानी मुश्किल कुशा बाद यज़दान के है दूसरा सरा मैं मुसीबत में अब क्यों परेशान रहूं गम के मारों का है तू सहारा दी अली मौला अली रमज़े बकाए हाशमी या अली अली अली
जानम फिदा हैदरी अली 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 नारा हैदरी अली। बहुत खूबसूरत कलाम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं कि छोटे छोटे से बच्चे जब इस कलाम को पढ़े सबको याद हो गया तकरीबन, ये बड़े छोटों सबको। और मिनहाल अब्बास ने बहुत खूबसूरती से पेश किया और बहुत तहुल से मिनहाल कलाम पढ़ रहे थे। और मैं देख रही थी कि मिनहाल जो है इसी टाइम जोश में आए, मगर मिनहाल ने इतना स्मूथ कलाम को लिया है, तो बेहतरीन अंदाज में पेश कर दिया है। और आजकल बहुत ज्यादा ये कलाम वायरल हुआ हुआ है और बहुत सारे बच्चों ने इसे पढ़ा है, अमजद बल्तिस्तानी ने भी इसको पढ़ा है और बहुत खूब पढ़ा है। और मालिक आपके साथ में इजाफा फरमाए। मिनाल बहुत कुछ कलाम आपने पेश किया, और नींद तो नहीं आ रही ना मिनाल आपको? नहीं नहीं, खाना खाने जाना। ओ चले खाना खाकर आइए, आप जाइएगा नहीं, कैमरा ऐसे ही रखे, खाना खाकर आइए और फिर हमें दोबारा ज्वाइन कीजिएगा, आपसे बातें करेंगे। नाज़रीन इकराम हमें सभी का जल्दी से कलाम सुनने से पहले मैं चाहूँगी रूह ज़हरा से कलाम लिया जाए। रूह ज़हरा क्या कहेंगी, मिनहाल ने कैसा पढ़ा? जी बहुत अच्छा पढ़ा, और ये प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा है जो कि बच्चों को प्रोवाइड किया गया है ताकि वो आए अपना कॉन्फिडेंस बिल्डअप करें और मौला बस सबकी ड्यूटियाँ अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह और बस जी उरूद क्या पेश करेंगी, आज क्या सुनाएंगी? मैं ईद गदीर की मुनासिबत से एक कलाम आप सबकी समातों की नजर। माशाल्लाह बताओ। वाले मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। गम कुन तो का ऐलान खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। वाह वाह। गम तो का ऐलान खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। सज गया मिंबर पाला, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। गमन कुन तो का ऐलान खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। जलवा फरोज है मिंबर पे रसूल अरबी, जलवा फरोज है मिंबर पे रसूल अरबी। सारे हाजी हैं परेशान, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। गमन कुन तो का ऐलान खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। याली मिंबर पे मोहम्मद ने कहा, याली आई मिंबर पे मोहम्मद ने कहा। अवली है सर पाला, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। गमन कुन तो का ऐलान खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। शर पसंदों की शरारत से निमटने के लिए, शर पसंदों की शरारत से निमटने के लिए। पहरेदार कहते हैं सलमान, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। अब सुनते हैं नबी आया है बल्लिग पढ़ के, अब सुनाते हैं नबी आया बल्लिग पढ़ के। है अजब तेवर कुरान, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे, खुदा खैर करे। मन कुन तो ऐलान मुहिबान है खुश,
सुन के मन कुंद गायलान है खुश और मुनाफिक है परेशान। क्या कहने वाह कहने लगा रोते हुए आ गया वादी खुम कहने लगा रोते हुए तीन शैतानों से शैदा खुदा खैर करे। जिंदाबाद जिंदाबाद क्या कहने गमन कुंतों का एलान खुदा खैर करे खुदा खैर करे। सज गया मिंबर पालान खुदा खैर करे वो गमन कुन तो का ऐलान खुदा खैर करे। ये थी उरूज सर हमारे साथ तो जनाब यासिर रजा यासिर साहब का कलाम पेश कर रही थी और बहुत खूबसूरत कलाम माशाल्लाह मौला जजाए खैर जरा बहुत खूबसूरत अंदाज में आपने पेश किया मालिका आप के साथ। जनाब अदनान रिजवी भाई से कलाम सुनूंगी और मैं उनकी तरफ बढ़ूंगी। अदनान रिजवी भाई लिखे हुए चार मिसरों से आपको दावत कलाम देती हूँ। बहुत शुक्रिया। आला नसीब जिसे शबीर मिल गई दुनिया में ही बहिश्त की तस्वीर मिल गई। वाह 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 क्या कह रहे हैं। बहिश्त की तस्वीर मिल गई और जहरा के साथ रोते हैं बेकस हुसैन को। जहरा के साथ रोते हैं बेकस हुसैन को प्रेम पंजे तन की तौकीर मिल गई। क्या कह रहे हैं सुभान अल्लाह। पंजे तन की तौकीर मिल गई। मैं गुजारिश करूंगी जनाब अदनान रिज़वी भाई से कि वो इंडिया से हमें किए हुए हैं मौला सलामत रखे और आप मैं बहुत बहुत अपने प्रोग्राम में नूर आले नबी में प्रथम कहती हूँ। जी अदनान रिज़वी भाई क्या कहेंगे। जी सलाम अलैकुम आली मदद। माइक कीजिएगा। जी जजाकल्ला थैंक यू सो मच। जी अदनान रिज़वी भाई कंटिन्यू कीजिए। आपका बहुत शुक्र गुजार हूँ कि आपने सखीर को अपने चैनल में मौका दिया कि मौला की मदद कर सकूं और आप जैसी मुनसिफाना फिक्र की अदालत में पेश हो सकूं। आगाज गुफ्तगू हज़्ब दस्तूर चार मिसरों से कर रहा हूँ मुलाहिज़ा फरमाइएगा। जहाँ जहाँ भी मौला के आशिके मौजूद है सबसे सबकी बारगाह में पेश कर रहा हूँ चार मिसर मुलाहिज़ा फरमाइएगा। हाजिर कर रहा हूँ खुशबू हकीकतों की जो पहुंची गुलाम तक। खुशबू हकीकतों की जो पहुंची गुलाम तक सर को झुका के आ गया अपने इमाम तक। खुशबू हकीकतों की जो पहुंची गुलाम तक सर को झुका के आ गया अपने इमाम तक। तो सरवर ने हुर को हुर के मानी बता दिए लानत से खैच लाए अलैहिस्सलाम तक। क्या सरवर ने हुर को हुर के मानी बता दिए। सरवर ने हुर को हुर के मानी बता दिए लानस से खैच लाए अलैहिस्सलाम तक। और चार मिसरा फरमाइएगा सुभान अल्लाह। एक सलवात दे बेदी में जुड़कर बावाज़े बुलंद क्या बात है जनाब हुर अलैहिस्सलाम की शान में बुलंद तरीन आ रहे सलवात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। क्या बात। चार मिसरा और हाजिर करम लादा फरमाइएगा कि दिल से जो जाफर सादिक का नाम लेता है। दिल से जो जाफर सादिक का नाम लेता है वो मुश्किलों में तबस्सुम से काम लेता है। दिल से जो जाफर सादिक का नाम लेता है। दिल से जो जाफर सादिक का नाम लेता है वो मुश्किलों में तबस्सुम से काम लेता है और मुझे जमीन पे गिरने कभी नहीं देता। मेरा इमाम मेरा हाथ थाम लेता है। मुझे जमीन पे गिरने कभी नहीं देता। बहुत बड़ी नवाजिश बड़ा करम। मुझे जमीन पे गिरने कभी नहीं देता। मेरा इमाम मेरा हाथ थाम लेता है। चार मुलादा फरमाइएगा कि किसने कहा दुनिया में बला तक नहीं आती। मुलादा फरमाइएगा चार मुलादा फरमाइएगा। अगर याद रहे तो इंशाल्लाह इस हफ्ते की दुआओं में याद रखिएगा कि किसने कहा दुनिया में बला तक नहीं आती। आती है मगर फर्श अज़ा तक नहीं आती।
किसने कहा दुनिया में बला तक नहीं आती, आती है मगर फर्शे अज़ा तक नहीं आती, और मौला मेरी इमदाद को पहुंचे हैं वहां भी जिस कब्र में हल्की सी हवा तक नहीं आती। अरे क्या कहने, मौला मेरी इमदाद को पहुंचे हैं वहां भी, मौला मेरी इमदाद को पहुंचे हैं वहां भी जिस कब्र, बड़ी नवाजिश बड़ा करम, समातों को सलाम। मौला मेरी इमदाद को पहुंचे हैं वहां भी जिस कब्र में हल्की सी हवा तक नहीं आती। और अज़ाखाने के हवाले से बस एक मतलब चंद शेर हाजिर खिदमत कर रहा हूँ, बहरहाल इससे पहले पढ़ चुका हूँ लेकिन बहरहाल फिर भी एक मतलब चंद शेर हाजिर खिदमत कर रहा हूँ, मुलाजा फरमाइएगा। मतलब बतौर खास हाजिर खिदमत कर रहा हूँ, मतलब बतौर खास हाजिर खिदमत कर रहा हूँ, मुलाजा फरमाइएगा कि क्या बताऊँ आपको क्या क्या अज़ाखाने में है। क्या बताऊँ आपको क्या क्या अज़ाखाने में है, हजरत शब्बीर का कुनबा अज़ाखाने में है। क्या बताऊँ आपको क्या क्या अज़ाखाने में है, हजरत शब्बीर का कुनबा अज़ाखाने में है। शेर हाजिर है कि हुरमुला का तीर जाके तीरगी में खो गया, हुरमुला का तीर जाके तीरगी में खो गया, हुरमुला का तीर जाके तीरगी में खो गया, हाँ मगर बशीर का झूला अज़ाखाने में है। जाके तीरगी में खो गया, बड़ी नवाजिश बड़ा करम, हुरमुला का तीर जाके तीरगी में खो गया, हाँ मगर बेशीर का झूला अज़ा खाने में है। शेर है कि इसलिए अब्बास के कदमों से लिपटी है फुरात, इसलिए अब्बास के कदमों से लिपटी है फुरात, अलकमा को डर है मशकीजा अज़ा खाने में है। अलकमा को डर है मशकीजा अज़ा खाने में है, अलकमा को डर है मशकीजा अज़ा खाने में है। तो जोश मलियाबादी साहब का एक शेर हुआ था कि हर इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। मुलादा फरमाइएगा इसी शेर से इस्तेफादा हासिल किया, मुलादा फरमाइएगा कि जोश के मिसरे ने अपना रंग दिखलाया है अब, जोश के मिसरे ने अपना रंग दिखलाया है अब, आजकल दुनिया का हर फिरका अज़ा खाने में है। जोश के मिसरे ने अपना रंग दिखलाया है अब, जोश के मिसरे ने अपना रंग दिखलाया है अब, आजकल दुनिया का हर फिरका अज़ा खाने में है। शेर हाजिर अजीजों के, न जाने कैसी नस्बत है खुदा को हजरत शब्बीर से, न जाने कैसी नस्बत है खुदा को हजरत शब्बीर से, मस्जिदों में मांगिए मिलता अज़ा खाने में है। मस्जिदों में मांगिए मिलता अज़ा खाने में है, मस्जिदों में मांगिए मिलता अज़ा खाने में है, तो वफ कर दी जिंदगी सरवर की मिदहत के लिए, वफ कर दी जिंदगी सरवर की मिदहत के लिए, इसलिए अदनान का चर्चा अज़ा खाने में है। वफ कर दी जिंदगी सरवर की मिदहत के लिए, इसलिए अदनान का चर्चा अज़ा खाने में। सलवात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद, सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। वक्फ कर दी जिंदगी सरवर अदनान की मिदहत के लिए, इसलिए अदनान का चर्चा अज़ा खाने में है। क्या कहने अदनान भाई, बहुत खूबसूरत आपने शार पेश किए, और मालिका क्या बात है, सभी का क्या कहेंगी, कैसे शार लगे? माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूब, मौला कबूल करें और इनकी तौफीकात में इजाफा हो, बहुत जबरदस्त। बहुत शुक्रगुजार हूँ नान भाई। इंडिया में क्या हालात चल रहे हैं आज़ादारी के, सोशल मीडिया पे इसी तरह से हो रही है क्या जैसे हमारे पाकिस्तान में है? जी जी, बहरहाल गुज़िश्ता दो बरसों से COVID-19 के प्रोटोकॉल के तहत ऑनलाइन ही सारी मजालिसों का सिलसिला भी, महफिलों का सिलसिला भी ऑनलाइन ही रहा। इस बरस थोड़ा खुला था लेकिन इस साल हालात कुछ ज्यादा ही खराब हो गए थे, इस सिलसिले में बहरहाल अब जितनी भी मजालिसें और महफिलें चल रही सब ऑनलाइन पर्पस पे चल रही। अच्छा, और अदनान भाई बारिशों का क्या हाल है इंडिया में, बारिशें भी हैं क्या आजकल? बड़ी शदीद गर्मी चल रही बहरहाल यहाँ पे शहर अज़ा लखनऊ में, तो बहरहाल बहुत गर्मी चल रही है इतने टाइम, और दिल्ली बॉम्बे इन सब जगहों पे वगैरह बारिश बहुत ज्यादा हो रही, लेकिन हमारे शहर में बहरहाल शदीद गर्मी पड़ी। दुआ कीजिए कि बहरहाल अबरे गर्म परवरदिगार का बरस जाए। कितनी खूबसूरत बात है कि आज इस दौर में जब हम सोशल मीडिया पे प्रोग्राम लेके बैठते हैं तो हमारे साथ ये जो मदह सराय का उफक है उस पे सितारे आके जगमगाने लगते हैं, जिनको लोग बहुत ही कम सुनते हैं, मसरूफियात में रहते हैं अपने, और लोग बहुत खुश हैं कि हमें बड़े बड़े लोगों को सुनने को मिल रहा है जिनको हम नहीं देख पाते हैं मीडिया पर। तो बड़ी अच्छी बात है कि लोग आके अपने कलाम सुना रहे हैं अपने ही घर से बैठ के और ऑनलाइन ही प्रोग्राम्स करें। जजाक अल्लाह अदनान भाई, मैं आपसे मजीद और कलाम सुनूंगी, अभी हम सभी का की तरफ चलते हैं।
सभी का रिजवी मशहूर मारूफ नौ मरतबा तूफान हमारे साथ मौजूद है और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में कलाम पेश करती है। निराला इनका अंदाज है और निराली इनकी आवाज है। जी सभी का वेलकम कहती हूँ। बहुत शुक्रिया माशाल्लाह, इतने अच्छे पढ़ने वालों को आपने मधु किया हुआ है, बहुत अच्छा लगा सबको सुनकर। जज़ाकअल्लाह सभी का। और क्या सुनाएंगी आज हमें? मौला हुसैन और शहजादी रुबाब की शादी के हवाले से एक मेरा कलाम अभी आया है, शुमाइला इरम साहिबा ने इसको लिखा है, बहुत प्यारा कलाम है। सुभानअल्लाह, पेश करना चाहूंगी। भाई मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात सजा है बेते अली उजेरा है सारे आलम में शाद मानी, सजा है बेते अली उजहरा है सारे आलम में शाद मानी, रबाब के साथ हो रही है, रबाब के साथ हो रही है हुसैन इब्ने अली की शादी, सजा है बेते अली उजेरा है सारे आलम में शाद मानी, और बना के जहरा ने आयतों का जेना से भेजा जो नूर सहरा, वो शह को दस्ते खुदा ने बांधा, वो शह को दस्ते खुदा ने बांधा, हसन ने दस्तार सर पे रखी, सजा है बेते अली उजेरा है सारे आलम में शाद मानी, खबर सुनी अक्दे शाह की तो जनाबे आदम से मुस्तफा तक, तमाम नबियों ने की ज़ियारत, तमाम नबियों ने की ज़ियारत, बना जो दूल्हा हसन का भाई, सजा है बेते अली उजेरा है सारे आलम में शाद मानी, हुई है कैसी हसीन शादी के सबसे आगे बारातियों में अलम उठाए चले, रबाब की जब चली है डोली, सजा है बेते अली उजेरा है सारे आलम में शाद मानी। और शहजादी रबाब का मर्तबा देखिए, रबाब है मर्तबे में बरतर, रबाब शर्मो हया का मजहर, हुसैन की वो बनी है जोजा, हुसैन की वो बनी है जोजा, ये उनकी इस्मत की है गवाही, सजा है बेते अली उजेरा है सारे आलम में शाद मानी, पर सुनी जो फितरस ने ये खबर तो खुशी से परवाज करके बोला, खुशी से परवाज करके बोला, जरूर जाऊंगा शह के दर पर, है मेरे मुश्किल कुशा की शादी, सजा है बेते अली उजेरा है सारे आलम
में शादमानी। और मक्ता सुनिएगा, लिखे जो अशआर ये इरम ने सभी कर्ज ने जो सुनाए अली ओ जहरा ने दी दुआए अली ओ जहरा ने दी दुआए रबाब सरवर ने दाद भी दी सजा है बेते अली ओ जहरा है सारे आलम में शादमानी। बहुत खूबसूरत, सभी का सलामत रहिए और इजाफा करें। बहुत खूबसूरत कलाम लिखा सभी का। एक और कलाम है आपका वो मुझे बड़ा पसंद है, बताओ कौन सा वाला? जी जी बताइए। अब निकलाओ या नहीं निकलाओ सुना दीजिएगा आप मुझे, क्योंकि मेरे जहन में आ गया है। और एक निगाह करम या अली सुना दे जल्दी से दो चार शेर। चलें बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। बराए खुशनूदी अमीर कायनात बुलंदतर सलवात अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बार बार चल साकी पिला दे जाम के बेडर शराबी हूँ हुब्बे अली के रंग में हर दम गुलाबी हूँ और शीशे के जाम में ना पीऊंगी मैं साकिया मिट्टी का दे प्याला के मैं बूतुरा भी हूँ। मिलके नारा हैदरी याली इस निगाह करम याली निगाहे करम याली आ गया लब दम याली आ गया लब दम याली अंबिया के बने सजदगा अंबिया के बने सजदगा तेरे नक्शे कदम या अली तेरे नक्शे कदम या अली एक निगाह करम या अली मदह करने चले वो तेरी मदहा करने चले वो तेरी रख ले मेरा भरम या अली रख ले मेरा भरम या अली और मौत को है मेरा इंतजार मौत को है मेरा इंतजार और मुझे इंतजार अली और मुझे इंतजार अली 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 मौला अली Ali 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 Maula Ali mere lab par ho bas tera naam mere lab par ho bas tera naam aur nikal jaye dam ya Ali और निकल जाए दम या अली एक निगाह करम या अली खिंच गई ज़ुल्फ़िकार अली आ गया ऐतबारे अली आ गया
एतबार अली। और मक्का सुनिएगा, मुस्तफा के है सदके सही, मुस्तफा के है सदके सही, मुस्तफा है निसार अली, मुस्तफा है निसार अली, अली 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 मौला अली, अली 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 मौला अली, नारे हैदरी या अली या अली या अली, मदद हक है। ये शायर अहले बैत हैं, इंडिया के ही हैं ये, शहीद सईद नाम है इनका, सईद शहीदी, आई थिंक ये अदनान रिज़वी साहब पहचान गए होंगे। और इनका वो वाला भी बहुत मशहूर कलाम है, मीर हसन मीर साहब ने भी उसको पढ़ा था, उसके लफ्ज मुझे इस वक्त ज़हन में नहीं आ रहे, अली का जिक्र करो बस अली की बात करो, वो बड़ा मशहूर कलाम जी इन्हीं शायर का है वो। सुभान अल्लाह, सभी का मौला आपके जो है तौफीकात में इजाफा करे, आपके दर्जात को मजीद बुलंदी अता फरमाए, बहुत खूबसूरत कलाम और बहुत खूबसूरत अंदाज़। क्या बात है, क्या कहेंगी, कुर्बान ईद कुर्बान आ रही है, ये क्या याद दिलाती है हमें कि 10 ज़िलहिज को एक कुर्बानी हुई, ऐसी कुर्बानी कि जो परवरदिगार आलम की बारगाह में कबूल हुई, मगर कुर्बानी का बदल जो है वो हमें 10 मुहर्रम को नजर आ रहा है। मेरे नजदीक तो ईद कुर्बान जब आती है तो बहुत मेरा दिल बहुत अजीब सा हो जाता है, ना मालूम मुझे लोगों की क्या फीलिंग्स होती है, मगर मैं तो ये देखती हूँ कि हर ईद पे अहले बैत के घराने में गम नजर आता है। 8 ज़िलहिज्जा देख लीजिए, 9 ज़िलहिज्जा देख लीजिए, जनाब मुस्लिम बिन अकील हराब वाले हुसैनी और सफ़ीर हुसैनी पे जुल्म, और फिर मौला का हज को उम्रे से बदलना कि वहाँ तलवारें लेकर आ गए थे और मौला दिखा रहे थे कि अहराम में उनके तलवारें मौजूद थी, और फिर वो 10 ज़िलहिज्जा के जब मुसलमान ईद की तैयारियों में इतने मगन थे कि उसी उन्होंने अहले बैत के घराने को काटा है और उसी बेदर्दी को ज़िबा किया गया जिस बेदर्दी से आज मुसलमान, क्या कहेंगी सभी का। बिल्कुल, जो ईद कुर्बान है हमें करबला की असल जो है वो कुर्बानी की तरफ मुतवज्जे कराया जाता है, और अगर हम करबला की कुर्बानी को नहीं समझे तो फिर कुछ कह नहीं सकते कि हमने इस सीधे कुर्बान से फिर हमने क्या सीखा, तो असल तो बस वही है। सही बात है, सही बात है सभी का, हर एक अपनी ज़हनी सतह पर पहचानता है हर चीज को, मगर बड़ी बहुत ही मुसलमानों की बेहतरी रही, बहुत बहुत मजबूरी में ये लफ्ज कहना पड़ता है कि, और अफसोस भी होता है कि अल्लाह काश वो कोई और कौम होती, कह तो सकते थे कि कोई और कौम थे, पहचानते नहीं थे अपने अहले बैत को, अपने नबी को, उनके घराने को, मगर अफसोस सद अफसोस की मुसलमान ही थे। अदनान रिज़वी भाई क्या कहेंगे, कोई इस हवाले से जनाब मुस्लिम के हवाले से या कोई और इस हवाले से कलाम सुनाना चाहेंगे, 3-4 मिसरों में, तो फिर प्रोग्राम को इंशाल्लाह वाइंड अप करेंगे। बहरहाल जो आपने बताया कि अगर मुसलमान ना होते कोई और काम कौम होती तो बहरहाल दिल को दिलासा मिल जाता, तो इसी हवाले से बहरहाल 4 मिसरे जो उस टाइम के दहशतगर्द थे जो आज के दहशतगर्द हैं, तो उन्हीं के हवाले ही कर रहा हूँ ये कलाम, मुलाहज़ा फरमाइएगा, सिर्फ 4 मिसरे अर्ज कर रहा हूँ, मुलाहज़ा फरमाइएगा कि इंसानियत से दूर बहुत दूर हो गए, अगर कलाम पहुँच जाए तो इंशाल्लाह दुआओं में इस हकीर को याद रखिएगा कि इंसानियत से दूर बहुत दूर हो गए, खलके खुदा के वास्ते नासूर हो गए, इंसानियत से दूर बहुत दूर हो गए, खलके खुदा के वास्ते नासूर हो गए, जिन लोगों ने हुसैन का मातम नहीं किया दहशतगरों के नाम से मशहूर हो गए, जिन लोगों ने हुसैन का मातम नहीं किया, जिन लोगों ने हुसैन का मातम नहीं किया दहशतगरों के नाम से मशहूर हो गए। क्या बात है, हक बयान कर दिया आपने अदनानी भाई, बहुत बहुत शुक्रिया, सलामत रहिए कि जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे के हाथों आंखों पर पट्टी बांधी,
अपनी आंखों पर पट्टी बांधी, हाथ पांव को बांध दिया कि नहीं देख सकते थे कि औलाद को ऐसा ना हो कि तड़पे, ऐसा ना हो कि उसकी जुम्बिश मुझे मेरे हाथ कांप जाए अल्लाह के इस काम में कि उसने मुझे बशारत दी है। मगर क्या कहने कि जनाब दादा इस्माइल इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मौला हुसैन फरमाते हैं, फरमाते होंगे कि हौसला रखिए दादा, ये कुर्बानी तो हम पेश करेंगे। और वहाँ कोई कुर्बानी का नेमुल बदल कोई जानवर नहीं होगा, मौला हुसैन के बच्चों को एक नहीं दो नहीं तमाम बच्चों को और तमाम अजीज व अक्रबा को ज़िबह कर दिया जाएगा। इसीलिए उस कुर्बानी की याद ये दिलाई गई। मगर आज तो लोग रस्सी खींचे फिरते हैं जानवर की, हालांकि परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है कि शायर अल्लाह हैं ये, इनकी रस्सी को ना खींचो। बच्चे भी गलियों में हम देखते हैं कि जानवरों को खींचते हैं और वो रस्सी उनके गले में तंग हो जाती है, तो अक्सर देख के ऐसा दिल डरता है। यहाँ तक कि कुर्बानी के वक्त एक मेला सा लग जाता है, और अभी से मेला लग गया है कि जानवरों को लाया जा रहा है, पहले से सजाया जा रहा है और वो उनकी रस्सी खींचे खींचे फिर रहे हैं गलियों में। तो लल्ला अपने बच्चों को, हम तो अपनों ही की बात करेंगे, अपने बच्चों को ये बताइए कि इनकी रस्सी नहीं खींचते हैं, ये शायर अल्लाह है, इनको तकलीफ होती है और ये अल्लाह के हुजूर पेश होते हैं। और वो फरमाता है अल्लाह कि उसका गोश्त और खून हम तक नहीं पहुंचता, बेशक तुम्हारा तकवा हम तक पहुंचता है जिस खुलूस नियत से तुम लाते हो। आज तो एक भीड़ चाल लगी हुई है कि उसने इतना बड़ा जानवर खरीद लिया, मैंने इतना बड़ा जानवर खरीद लिया, या मैंने नहीं खरीदा तो आपने खरीद लिया, एक अजीब किस्म की भीड़ चाल है यहाँ पर। तो परवरदिगार हिदायत दे और सभी का क्या कहेंगी इस बारे में कि क्या चल रहा है ये सारी चीजें। बिल्कुल सही कह रही हैं आप। अब जो है वो इबादत से ज्यादा हर चीजों में जो है वो रियाकारी आ गई है कि बस दिखावा और खुदा को खुश करने से ज्यादा जो है वो लोगों को दिखाने की ख्वाहिश ज्यादा है, उनकी तारीफ सुनने की जो है वो ज्यादा ख्वाहिश हो गई है लोगों को। तो बस दुआ कर सकते हैं कि परवरदिगार हमारे अमाल में जो है वो हमारी नियतों में इखलास हमें अता करे और परवरदिगार कबूल करे हमारी इबादत को। दुआ कर सकते हैं परवरदिगार से। सभी का जजाकल्ला, बहुत बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन इकराम, रूज हमारे साथ मौजूद है, मैं रूज सिखाऊंगी कि कुछ मिस और एक कलाम के पेश कर दें तो फिर हम प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, हमारे प्रोग्राम का टाइम हो गया है अब। उरूज जहरा को अगर मेरी आवाज आ रही है तो एक बार फिर वो अपना कैमरा ऑन कर लें। और आई थिंक उरूज जहरा आ चुकी है जी। उरूज जहरा क्या आप बस दो चार मिस जल्दी से पेश कर दें और फिर हम प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं। आट रहे हैं निजात ले जाओ, कुछ आंसुओं के बज कायनात ले हुसैन जीती रही है। ये करबला है ये मुजिज़ नुमा की बस्ती है, ये करबला है मुजिज़ नुमा की बस्ती है, कफ़न में से के लपेटो हयात ले जाओ। निजात
नहीं करूंगा लहद में मैं इंतजार सहर, नहीं करूंगा लहद में मैं इंतजार सहर, फरिश्तों कर वो बला रातों रात ले कुछ आंसू के वज़ कायनात ले जाओ, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बाँट रहे हैं निजात कसम हुसैन की पुरसे में क्या है, क्या कहने वाह सुभान अल्लाह, हुसैन की पुरसे में कम ही लगता है, बुलंद जितना भी मातम में हाथ ले जाओ, हुसैन बाट रहे हैं निजात ले जाओ। मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत बहुत खूबसूरत कलाम आपने बहुत खूबसूरत अंदाज में पेश किया, मालिक आपकी आवाज अंदाज में मजीद तासीर अता फरमाए और कोई गम ना सिवाय सलाम के। अताजी भाई क्या कहेंगे हमारे प्रोग्राम के लिए, कुछ आखिरी जुमले एक दो पेश कर दें मैं प्रोग्राम को वाइंड अप करूँ, क्या कहेंगे आपको कहते कोई सजेशन? बहरहाल मौला आपको सलामत रखे और प्रोडक्शन टीम को मौला सलामत रखे, बिलखसूस आगा बिलाई साहब को तवील उम्र दे, उनका साया हमारे सरों पे बरकरार रहे बहरहाल, और ये खारे ये वो क्या कहते हैं वो आगा बिलाई साहब बहुत ही नेक काम बहरहाल कर रहे हैं, दुआ गो हूँ परवरदिगार से क्योंकि तौफीकात में इजाफा फरमाए, मेरी उम्र भी बहरहाल आगा बिलाई साहब को परवरदिगार अता कर दे, उनको शादो आबाद रखे खुश रखे सलामत रहे। थैंक यू सो मच तेजस्वी भाई, अब बहुत शुक्रगुजार हूँ आपने हमें ट्रेन किया और मौला आपकी तफकात में इजाफा फरमाए, इंशाल्लाह फिर आप प्रोग्राम सबीकर इस भी प्रोग्राम के बारे में कहेंगी एक दो जुमले? जी माशाल्लाह से बहुत अच्छा लगा, मौला आप सबकी तौफीकात में इजाफा करें, इतना अच्छा जिक्र हुआ और इतने अच्छे पढ़ने वालों को आपने बुलाया, हमें इस इबादत में जो है शामिल किया, और परवरदिगार एम एस प्रोडक्शन की तौफीकात में इजाफा करें, कबूल करें इस नेक काम को अपनी बारगाह में, सलामत रहिए, बहुत सारी दुआएं आप सबके लिए। जज़ाकअल्लाह सभी का, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रगुजार हूँ सभी का कि बहुत ज़्यादा मसूफियात में से आपने वक्त निकाला और हमें इतने खूबसूरत कलाम से फैजियाब किया, और ज़रा आपसे भी आखिरी पैगाम ले लूँ, क्या कहेंगी, बहुत खूबसूरत कलाम पेश किया आपने। जी आप सबकी बहुत बहुत करम नवाजिश है कि आप लोगों ने मुझे इस काबिल समझा कि मैं बीबी की बारगाह में इबादत कर सकूँ और अपनी ड्यूटी पेश कर सकूँ, और बस मौला सबकी इबादतों को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, बहुत शुक्रिया। जज़ाकअल्लाह नाज़रीन कराम, ये था हमारा आज का प्रोग्राम और देखते रहिए एमएस प्रोडक्शन एसएन टीवी के ये प्रोग्राम्स, आप आगे भी बहुत ही खूबसूरत प्रोग्राम्स आने वाले हैं जिसमें शहादत जनाब मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम के हवाले से भी होगा और फिर आगे हम ईद गदीर का भी प्रोग्राम इंशाल्लाह ताला की खिदमत में पेश करेंगे, और इसके साथ एसएन टीवी एमएस प्रोडक्शन की जानिब से अपनी होस्ट शायर अली बैत मोहम्मद मोहम्मद खान सबीन जहरा नफी को इजाज़त दीजिए इस दुआ के साथ कि जहाँ रहिए आबाद रहिए खुश रहिए, मौला तमाम बीमारों को शिफा याबी अता फरमाए, शिफाई जहाँ जहाँ बीमार हैं जहाँ जहाँ मोमिनीन बीमार हैं उनको पढ़ने वाले गाजी अब्बास कटे हाथों से उनको अपनी जिंदगी में उनकी तुल तुल अता फरमा दे और उनकी बीमारी आमीन।
वाले मोहम्मद अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अली अलैहि सलाम मदद।